क्या आपकी कार का इंजन मिसफायर कर रहा है? इस वीडियो में हम समझेंगे कि कॉइल पैक, स्पार्क प्लग और सिलेंडर कैसे काम करते हैं और जब इनमें खराबी आती है तो इंजन पर क्या असर होता है। कॉइल पैक बैटरी से वोल्टेज लेकर स्पार्क प्लग तक भेजता है। स्पार्क प्लग सिलेंडर में हवा और ईंधन को जलाने के लिए चिंगारी पैदा करता है। अफेक्टेड सिलेंडर, अगर कॉइल पैक या स्पार्क प्लग खराब हो जाए तो उस सिलेंडर में मिसफायर होता है। लाल चमक असली इंजन में नहीं होती, यह केवल समझाने के लिए इलस्ट्रेशन है।